नमस्कार दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं अज्ञेय जी की कविता असाध्य वीणा के बारे में। यह कविता आंगन के पार द्वार काव्य संग्रह से ली गई है। दोस्तों आइए शुरू करते हैं असाध्य वीणा की प्रस्तुति। आ गए प्रिय वंद केस कंबली गुफा गेह, राजा ने आसन दिया कहा कृत हुआ मैं ताद, पधारे आप भरोसा है अप मुझको, साध आज मेरे जीवन की पूरी होगी। लघु संकेत समझ राजा का, गण दौड़े लाए असाध्य वीणा, साधक के आगे रख उसको हट गए। सभी की उत्सुक आंखें एक बार वीणा को लख टिक गई प्रियवंद के चेहरे पर। यह वीणा उत्तराखंड के गिरी प्रांतर से घने वनों में जहां तपस्या करते हैं व्रतचारी, बहुत समय पहले आई थी। पूरा तो इतिहास न जान सके हम, किंतु सुना है वज्रकीर्ति ने मंत्रपूत जिस अति प्राचीन किरीटी तरु से इसे गढ़ा था, उसके कानों में हिम शिखर रहस्य कहा करते थे। अपने कंधों पर बादल सोते थे, उसकी करी सुंडों सी डाले हिम वर्षा से पूरे वन युद्धों का कर लेती थी परित्राण। कोटर में भालू बसते थे कि हरि उसके वलकल से कंधे खुजलाने आते थे, और सुना है जड़ उसकी जा पहुंची थी पाताल लोक। उसकी ग्रंथ प्रवण शीतलता से फन टिका नाग वासुकी सोता था। उसी किरीटी तरु से वज्रकीर्ति ने सारा जीवन इसे गढ़ा। हठ साधना यही थी उस साधक की, वीणा पूरी हुई साथ साधना साथ ही जीवन लीला। राजा रुके सांस लंबी लेकर फिर बोले, मेरे हार गए सब जाने माने कलावंत, सबकी विद्या हो गई अकारत दर्पचूर। कोई ज्ञानी गुणी आज तक इसे न साध सका, अब यह असाध्य वीणा ही ख्यात हो गई। पर मेरा अब भी है विश्वास, कृच्छ तप वज्रकीर्ति का व्यर्थ नहीं था। वीणा बोलेगी अवश्य, पर तभी इसे जब सच्चा स्वर सिद्ध गोद में लेगा। तात प्रियवंद लो यह सम्मुख रही तुम्हारे, वज्रकीर्ति की वीणा यह मैं यह रानी भरी सभा, यह सब उदग्र पर्युत्सुक जन मात्र परीक्षण मान। केस कंबली गुफा गेह ने खोला कंबल, धरती पर चुपचाप बिछाया। वीणा उस पर रख पलक मूंद कर प्राण खींच करके प्रणाम। स्पर्श छुअन से छुए तार, धीरे बोला राजन, पर मैं तो कलावंत हूँ नहीं, शिष्य साधक हूँ, जीवन के अनकहे सत्य का साक्षी। वज्रकीर्ति प्राचीन किरीटी तरु अभिमंत्रित वीणा, ध्यान मात्र इनका तो गदगद विह्वल कर देने वाला है। चुप हो गया प्रियवंद, सभा भी मौन हो रही। वाद्य उठा साधक ने गोद रख लिया, धीरे धीरे झुक उस पर तारों पर मस्तक टेक दिया। सभा चकित थी, अरे प्रियवंद क्या सोता है, केस कंबली अथवा होकर पराभूत। झुक गया वाद्य पर, वीणा सचमुच क्या असाध्य। पर उस स्पंदित सन्नाटे में मौन प्रियवंद साध रहा था। वीणा नहीं, स्वयं अपने को शोध रहा था। सघन निबिड़ में वह अपने को सौंप रहा था
उसी किरीटी तरु को। कौन प्रिय बंध है कि दंभ कर इस अभिमंत्रित कारु वाद्य के समुख आवे। कौन बजावे यह वीणा जो स्वयं एक जीवन भर की साधना रही। भूल गया था केस कंबली राजसभा को। कंबल पर अभिमंत्रित एक अकेलेपन में डूब गया था, जिसमें साक्षी के आगे था जीवित वही किरीटी तरु, जिसकी जड़ वासुकी की फन पर थी आधारित, जिसके कंधों पर बादल सोते थे। कौन और कान में जिसके हिमगिरी कहते थे अपने रहस्य संबोधित कर उस तरु को करता था नीरव एकालाप प्रियबंध। वो विशाल तरु शत सहस्त्र पल्लवन पतझड़ों से जिसका नित रूप सवारा, जिसकी बरसातों कितने खद्योतों ने आरती उतारी। दिन भौरे कर गए गुंजरित रातों में झिल्ली ने अनथक मंगल गान सुनाए। सांझ सवेरे अनगणित अनचिन्हे खगकुल की मोद भरी क्रीड़ा का कली डाली डाली को कपा गई। ओ दीर्घकाय ओ पूरे झारखंड के अग्रज तात सखा गुरु आश्रय त्राता मत्स्य छाय। ओ व्याकुल मुखरित वन ध्वनियों के वृंदगान के मूर्त रूप, मैं तुझे सुनूं देखूं ध्यानूं अनिमेष स्तब्ध संयत संयुक्त निर्वाक। कहाँ साहस पाऊं छू सकूं तुझे, तेरी काया को छेद बांध कर रची गई वीणा को किस स्पर्धा से हाथ करे आघात। छिरने को तारों से एक चोट में वह संचित संगीत जिसे रचने में स्वयं न जाने कितनों के स्पंदित प्राण रच गए। नहीं नहीं वीणा यह मेरी गोद रखी है रहे, किंतु मैं ही तो तेरी गोदी बैठा मोद भरा बालक हूँ। ओ तरु तात संभाल मुझे, तेरी हर किलक पुलक में डूब जाए। मैं सुनूं गुनूं विस्मय से भर आऊं तेरे अनुभव का एक एक अंत स्वर। तेरे दोलन की लोरी पर झूमूं मैं तन्मय, गा तू तेरी लय पर तेरी सांसें, तेरी लय पर मेरी सांसें भरे पूरे रीते विश्रांति पाए। गा तू यह वीणा रखी है तेरा अंग अपंग, किंतु अंगी तू अक्षत आत्म भरित रसविद। तू गा मेरे अंधियारे अंतस में आलोक जगा, विस्मृति का श्रुति का तू गा तू गा तू गा तू गा। हाँ मुझे स्मरण है बदली कौंद पत्तियों पर वर्षा बूंदों की पटपट। घनी रात में महुए का चुपचाप टपकना, चौके खग सावक की चिहुक शिलाओं को दुलराते वन झरने के द्रुत लहरिए जल का कल निनाद कुहरे में छनकर आती। पर्वती गांव के उत्सव ढोलक की थाप, करड़ियों की अनमनी बांसुरी, कठफोड़े का ठेका, फुल सुंघनी की आतुर फुरकन, ओस बूंद की ढरकन इतनी कोमल तरल कि झड़ते झड़ते मानो हर सिंगार का फूल बन गई। भरे शरद के ताल लहरियों की सरसर ध्वनि, कुंजों का क्रंकार, कांद लंबी टिटिम्भ की, पंख युक्त सायक सी हंस बलाका, चीड़ वनों में गंध अंध उन्मंद
पतंग की जहां तहां टकराहट, जल प्रताप का त्युक्त एक स्वर, झिल्ली दादुर कोकिल चातक की झंकार, पुकारो की यति में संस्कृति की साए साए। हाँ मुझे स्मरण है, दूर पहाड़ों से काले मेघों की बाढ़, हाथियों का मानो चिंगाड़ रहा हो युद्ध, घर घराहट चढ़ती बहिया की, रेतीले कगार का गिरना छप छप छड़ाप, झंझा की फुफकार, तप्त पेड़ों का अर्रा कर टूट टूट कर गिरना, ओले की करली चपट, जमे पाले से तनी कटारी सी, सूखी घासों की टूटन, ऐठी मिट्टी का स्निग्ध घाम में धीरे धीरे रिसना, हिम तुषार के फाहे धरती के घावों को सहलाते चुपचाप, घाटियों में भरती गिरती चट्टानों की गूंज, कांपती मंद्र गुंज अनुगुंज, सांस खोई सी धीरे धीरे नीरव। मुझे स्मरण है, हरी तलहटी में छोटे पेड़ों की ओट ताल पर बंधे समय वन पशुओं की नानाविध आतुर तृप्त पुकारे, गर्जन घुरघुर चीख भूख हुक्का चिचियाहट, कमल कुमुद पत्रों पर चोर पैर द्रुत धावित, जल पंछी की चाप, थाप दादुर की चकित छलांगों की, पंथी के घोड़े की टाप अधीर, अचंचल धीर थाप भैंसों के भारी खुर की। मुझे स्मरण है, उच्छक क्षितिज से किरण भोर की पहली जब तकती है ओस बूंद को, उस क्षण की सहसा चौकी थी सिहरन, और दोपहरी में जब घास फूल अनदेखे खिल जाते हैं, मौमाखियाँ असंख्य झूमती करती है गुंजार, उस लंबे विल में क्षण का तंद्रालय ठहराव, और सांझ को जब तारों की तरल कपकपी स्पर्शहीन झरती है, मानो नभ में तरल नयन ठिठकी, निसंख्य ववस्सा युवती माताओं के आशीर्वाद, उस संधि निमिष की पुलकन लीयमान। मुझे स्मरण है, और चित्र प्रत्येक स्तब्ध विचलित करता है मुझको, सुनता हूँ मैं पर हर स्वर कंपन लेता है मुझको, मुझसे शोक वायु सा नाद भरा, मैं उड़ जाता हूँ। मुझे स्मरण है, पर मुझको मैं भूल गया हूँ, सुनता हूँ मैं पर मैं मुझसे परे शब्द में लीयमान, मैं नहीं मैं कहीं नहीं, ओ रे तरु ओ वन ओ स्वर संभार नादमय संश्रुति, ओ रसप्लावन। मुझे क्षमा कर, भूल अकिंचनता को मेरी, मुझे ओट दे ढक ले छाले, ओ शरण्य मेरे गूंगेपन को, तेरे सोए स्वर सागर का ज्वार डुबा ले। आ मुझे भुला, तू उतर वीण के तारों में, अपने से गा, अपने को गा, अपने खगकुल को मुखरित कर, अपनी छाया में पले मृगों की चौकड़ियों को ताल बांध, अपनी छाया तप वृष्टि पवन पल्लव कुसुममय की लय पर, अपने जीवन संचय को कर छंद युक्त, अपनी प्रज्ञा को वाणी दे। तू गा, तू गा, तू सन्निधि पा, तू खो, तू आ, तू हो, तू गा, तू गा। राजा जागे, समाधिस्थ संगीतकार का हाथ उठा था, कांपी थी उंगलियां,
अलस अंगड़ाई लेकर मानो जाग उठी थी वीणा। किलक उठे थे स्वर शिशु नीरव पद रखता जालिक मायावी। सधे करों से धीरे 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 डाल रहा था जाल हेमतारों का। सहसा वीणा झंझना उठी। संगीतकार की आंखों में ठंडी पिघली ज्वाला सी झलक गई। रोमांच एक बिजली सा सबके तन में दौड़ गया। अवतरित हुआ संगीत स्वयंभू जिसमें सोता है अखंड ब्रह्मा का मौन अशेष प्रभामय। डूब गए सब एक साथ, सब अलग अलग एकाकी पार तेरे। राजा ने अलग सुना जय देवी यश काय वरमाल के लिए गाती थी मंगल गीत। दुदुम्भी दूर कहीं बजती थी। राजमुकुट सहसा हल्का हो आया था, मानो हो फूल शिरीष का ईर्षा महदाकांक्षा द्वेष चाटुता। सभी पुराने लुगड़े से झर गए। निखर आया था जीवन कांचन धर्म भाव से जिसे निछावर वह कर देगा। रानी ने अलग सुना छटती बदली में एक कौंद कह गई, तुम्हारे ये मणि मानक कंठहार पट वस्त्र मेघला किंकिनी सब अंधकार के कन है ये। आलोक एक है प्यार अनन्य उसी की विद्युल्लता घेरती रहती है। रसभार मेघ को थिरक उसी की छाती पर उसमें छिप कर सो जाती है। आश्वस्त सहज विश्वास भरी रानी उस एक प्यार को साधेगी। सबने भी अलग अलग संगीत सुना। इसको वह कृपा वाक्य था प्रभुओं का, उसको आतंक मुक्ति का आश्वासन। इसको वह भरी तिजोरी में सोने की खनक, उसे बटुली में बहुत दिनों के बाद अन्न की सोधी खुद बुध। किसी एक को नई वधू की सहमी सी पायल ध्वनि, किसी दूसरे को शिशु की किरकारी, एक किसी को जाल फंसी मछली की तड़पन, एक अपर को चहक मुक्त नभ में उड़ती चिड़िया की, एक तीसरे को मंडी की ठेल ग्राहकों की आस्पर्धा भरी बोलियां, चौथे को मंदिर की ताल युक्त घंटा ध्वनि और पांचवे को लोहे पर सधे हथौड़े की सम चोटें और छठे को लंगर पर कसमसा रही नौका पर लहरों की अविराम थपक, बटिया पर चमरौधे की रुंधी चाप सातवें के लिए और आठवें को कुलिया की कटी मेड़ से बहते जल की छुड़छुल, इसे गमक नट्टिन की एड़ी के घुंघरू की, उसे युद्ध का ढोल, इसे संध्या गोधूली की लघु टुनटुन, उसे प्रलय का डमरू नाद, इसको जीवन की पहली अंगड़ाई पर उसको महापुंज विकराल काल। सब डूबे तिरे छिपे जागे हो रहे वंशवद स्तब्ध, यत्ता सबकी अलग अलग जागी। संगीत हुई पा गई विलय, वीणा फिर मुक हो गई। साधु साधु राजा सिंहासन से उतरे। रानी ने अर्पित की सतलड़ी माल। जनता विह्वल कह उठी धन्य हे स्वर जित धन्य धन्य। संगीतकार वीणा को धीरे से नीचे रख ढक मानो गोदी में सोए शिशु को पालने डालकर मुग्धा माँ हट जाए। दिठ से दुलराती उठ खड़ा हुआ, बढ़ते राजा का हाथ उठा करता आवर्जन बोला, श्रेय नहीं कुछ मेरा, मैं तो डूब गया था स्वयं शून्य में।
वीणा के माध्यम से अपने को मैंने सब कुछ को सौंप दिया था। सुना आपने जो वह मेरा नहीं, न वीणा का था, वह तो सब कुछ की तथता थी। महाशून्य, वह महामौन, अविभाज्य, अनाप्त, अद्रवित, अप्रमेय, जो शब्दहीन सब में गाता है। नमस्कार कर मुंडा प्रिय बंद केस कंबली, लेकर कंबल गेह गुफा को चला गया। उठ गई सभा, सब अपने अपने काम लगे, युग पलट गया। प्रिय पाठक, यो मेरी वाणी भी मौन हुई। दोस्तों, उच्चारण की त्रुटियों के लिए क्षमा चाहता हूं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। धन्यवाद।